नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोजाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। अक्सर मौसम में बदलाव के साथ हमारी सेहत में भी बदलाव हो जाते हैं। ऐसे में गले में खराश, गले में दर्द, खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारियां हम सभी को हो जाती है। वहीं इसी समय अगर आप गले की खराश या गले के दर्द से परेशान हैं तो यह आपके लिए घरेलू नुस्खा लेके आए हैं। अपनाइए घरेलू उपाय। नंबर 1, अगर गले में खराश है तो इसके लिए आप 1/4 चम्मच नमक का गर्म पानी में मिलाकर पानी से 3 से 4 बार गरगरे करें। ऐसा करने से आपको आराम मिलेगा। नंबर 2, हल्दी में एंटीबायोटिक गुण होते हैं और गले की खराश में इसे पीने से लाभ होते हैं। इसी के साथ गले की सूजन भी कम होती है। सोने से पहले हल्दी वाला दूध पीने से कई फायदे मिलते हैं। नंबर 3, हर्बल टी में कई औषधि के गुण होते हैं। इसी के साथ दिन में 2 से 3 बार पीने से गले की खराश में काफ़ी आराम मिलता है। वैसे आप चाहते तो इसे घर बना सकते हैं।